हमारे पास एक पेशेंट आया कि जो भाई साहब 1-2 साल से उनको सांस की बीमारी थी। सांस चढ़ जाता सोते सोते और चलते टाइम, बैठे बैठे। तो उन्होंने बहुत सारे रिपोर्ट्स कराए। आयुर्वेदिक दवा पे वो भरोसा रखते थे, आयुर्वेदिक दवा लिया। फिर उन्होंने एक रेस्पिरेटरी फेफड़े के डॉक्टर को दिखाया, तो फेफड़े की ब्रोंकोडायलेटर्स और थियोफाइलिन्स और दूसरी सिम्पेथोमाइमेटिक्स दवाइयाँ दी। तो उसका तकलीफ और बढ़ने लगा। तो वो हमारे पास आ जाए तो हमने उसकी सब दवाई आगे की बंद करवा दी, क्योंकि जैसे ही हमने उसका एग्जामिन किया तो ही वॉज वॉल्यूम ओवरलोडेड। तो हमको समझ में आ गया कि दिस पेशेंट इज आइदर इन अ सिस्टोलिक हार्ट फेलियर, हैफरेफ और डायस्टोलिक हार्ट फेलियर, मोस्टली सिस्टोलिक हार्ट फेलियर। तो तुरंत उसका इको किया तो वेरी लो पंपिंग वॉज देयर लेफ्ट वेंट्रिकल का। तो सांस चढ़ना हृदय का, हार्ट फेलियर का मेन कारण हो सकता है। तो उसको लाइटली मत ले और फेफड़े की दवाइयाँ मत ले। फेफड़े के लिए उसका निदान करने के लिए ब्रोंकोस्कोपी, सीटी, थॉरैक्स आता है, वो कराइए फेफड़े का सांस का निदान करने के लिए। और हृदय के सांस का निदान करने के लिए आप इकोकार्डियोग्राफी, सीटी कोरोनरी एंजियोथेलियम स्कैन, ब्लड टेस्ट वगैरह कराइए। और तीसरा आता है साइकोजेनिक ब्रेथलेसनेस। किसी को अननेसेसरी फियर होता है कि मेरे को कुछ है, और वो साइकोजेनिक एंग्जाइटी में रहते हैं और उनकी सांस ज़्यादा चलती है, हाइपर वेंटिलेशन। उनके लिए उनको भी रूल आउट करना ज़रूरी है। आगे की दोनों चीज़ें रूल आउट करके फिर आप साइकोजेनिक सांस को रूल आउट कर सकते हैं। तीसरा, लोई की कमी के कारण, विटामिन B12 की कमी के कारण सांस फूलती है, तो उसका भी टेस्ट कराना खूब ज़रूरी है। तो हृदय रोग मेन कॉज है सांस चढ़ने में। तो पहले उसका पूरा एग्जामिन करके, इन्वेस्टिगेशन करा के, और हार्ट फेलियर एक बार डिटेक्ट हो गया कि भाई पंपिंग कम है, तो आप बाईपास सर्जरी कराओ, एंजियोग्राफी कराओ पहले, फिर सर्जरी कराओ। ब्लॉकेज दिखाने के बाद वो डॉक्टर दिखाते हैं, उसके बाद अथवा स्टेंट लो। कोई पंपिंग में फ़र्क नहीं पड़ने वाला। आपको EECP ट्रीटमेंट ट्रेन हैंड से लेना पड़ेगा, और वो भी हार्ट फेलियर के प्रोटोकॉल से। तो आप EECP ट्रीटमेंट लीजिए, जिससे हार्ट का पंपिंग बढ़ेगा, इंट्रिंसिक मायोकार्डियल कॉन्ट्रैक्टिलिटी बढ़ेगी और आफ्टर लोड रिडक्शन होगा। मीन्स हार्ट को ब्लड भी मिलेगा और हार्ट का जो रेजिस्टेंस है, दबाव है, वो कम होगा। उससे हार्ट का पंपिंग बढ़ेगा, तो सांस में जड़मुड़ से राहत मिल जाएगी। आपको दवाइयाँ के सहारे कम रहना पड़ेगा। नमस्कार।